बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। और बहुत बारिश हो रही है और रात से हो रही है और वक्फे वक्फे के साथ बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है और काफ़ी मंथ के बाद और काफ़ी दिनों के बाद हो रही है। और शुक्र है कि बारिश हुई है, वरना तो काफ़ी ये तमाम ही सर्दियां गुजर गई हैं, बारिश नहीं हुई है। और जब हुई है तो बहुत ज़ोर की हुई है। इसमें हमारा इंडोर गार्डन है, आउटडोर गार्डन है, मीन्स के सभी प्लांट्स जो कि धूप वाले होते हैं और धूप के बगैर होते हैं, और सुकुलेंट्स प्लांट्स तमाम ही बहुत अच्छे से धुल जाते हैं और निखर जाते हैं, खूबसूरत हो जाते हैं। और तमाम ही जो पेस्ट लगे होते हैं वो बारिश के पानी में साफ़ हो जाते हैं और तमाम ही प्लांट्स खिले खिले से और ग्रीन ग्रीन से हो जाते हैं, खूबसूरत प्लांट्स हो जाते हैं। बहुत हैवी बारिश है और बहुत हैवी रेन है, खूबसूरत प्लांट्स तो हो जाते हैं, ग्रीन भी हो जाते हैं और धुल भी जाते हैं। और माशाल्लाह मेरे गार्डन में हर किस्म के प्लांट्स हैं, तकरीबन आउटडोर भी हैं, इंडोर भी हैं। और इसमें वो प्लांट्स भी हैं, सकुलेंट्स, कैक्टस, और कुछ प्लांट्स होते हैं जो कि पेरिनियल्स होते हैं और कुछ सीजनल होते हैं, कुछ बायनल प्लांट्स होते हैं, यानी कि 2 इयर्स वो अपनी प्लांटिंग करते हैं और ख़त्म हो जाते हैं, अपना लाइफ सर्कल पूरा करते हैं और फिर स्पेंट हो जाते हैं। तो बहुत सारे प्लांट्स के साथ और इस खूबसूरत सी बारिश के साथ, क्योंकि मेरा गार्डन अब बहुत हरा भरा सा हो गया है, खूबसूरत हो गया है। हैवी रेन है, बहुत हैवी रेन है, लेकिन अच्छी है ताकि तमाम ही प्लांट्स साफ़ हो जाएं। साथ में जो हमारे ग्रीन नेट्स वगैरह होते हैं इन पर भी बहुत मिट्टी पड़ जाती है, बहुत धूल होती है, और वो भी इससे नीट एंड क्लीन हो जाते हैं और प्लांट्स भी बहुत अच्छे से हो जाते हैं। तो बहुत देर तक हम जो ये बारिश का इंतज़ार कर रहे होते हैं और ये खूबसूरत बारिश होती है, तो इनमें हम बहुत सारे प्लांट्स जो होते हैं उसको रख सकते हैं एक बारिश में। लेकिन बहुत सारी बारिशों में फिर हम इनको कवर करते हैं। जो प्लांट्स जैसे सकुलेंट और कैक्टस वगैरह होते हैं उनको हम बहुत देर के लिए हैवी रेन में नहीं रख सकते हैं, और फिर इनको हम कवर करते हैं थोड़ी देर के लिए। इनसे हम जो शीट होती है, प्लास्टिक शीट, वो हटाते हैं ताकि इनको बारिश मिल जाए। वैसे भी जो सुकुलेंट कैक्टस मेरा गार्डन है ये थोड़ा सा शेड के नीचे है, थोड़ी सी शेड है, ऊपर छत है थोड़ी सी, तो जिससे ये है कि इसमें अभी जो इधर हवा का रुख हो तो इधर बारिश होती है, अगर इधर हवा का रुख ना हो तो फिर इधर बारिश नहीं होती है। बहुत तेज़ बारिश है लेकिन फिर भी मेरे जो सकुलेंट प्लांट्स दीवार के साथ है उनको पानी नहीं मिला है, और जिनको हमने वॉचिंग करनी है वो हम बारिश के पानी में रख देते हैं, और फिर जब वो अच्छी तरह से हैवी हो जाते हैं बारिश के पानी से, पोट्स बहुत हैवी हो जाते हैं, तो वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं पानी को, फिर हम इनको वापस इनकी जगह पे रख देते हैं। लेकिन हम काफ़ी अरसे के लिए इनको हैवी रेन में नहीं रख सकते हैं। इनको हमने अपनी मर्ज़ी से, अगर हम पानी, बारिश का पानी कलेक्ट कर ले और इनको अपनी मर्ज़ी से दें जब इनको ज़रूरत हो, तो फिर ये हैप्पी रहते हैं। बारिश के पानी में बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं और रेन वाटर बहुत फ़ायदेमंद होता है हमारे सभी प्लांट्स के लिए। वो इंडोर भी हो सकते हैं, आउटडोर भी हो सकते हैं, और सकुलेंट्स, कैक्टस भी हो सकते हैं, क्योंकि बारिश के पानी बहुत सारी जगहों से ये बादल आए हुए होते हैं। और वहाँ से अगर ये पहाड़ी एरिया से आए हुए होते हैं, जैसे लाहौर के पास मरी है, इस्लामाबाद है, और ये पहाड़ी सिलसिले हैं, तो उधर से अगर ये बादल आए हुए हैं तो उसमें जो पहाड़ी इलाकों के प्लांट्स होते हैं उनके न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं जो कि हमारे प्लांट्स को मिल जाते हैं, तो फिर ये हैप्पी हो जाते हैं और खुश हो जाते हैं। ये मेरा पीनट कैक्टस है, और यहाँ पे बहुत सारे कैक्टस हैं जो कि, और लिमीफोलिया ये वार है उसका, लिमीफोलिया का अबम्बोंसिस भी इसको कहते हैं। और इसमें कैलेंडकोई और कैक्टस मेमिलेरिया और एक्नोप्सिस, सेंसिवेरिया बेलियाई, और सेंसिवेरिया बेलियाई की 4 स्पीशीज़ है मेरे पास। और ये है मेमिलेरिया की बहुत सारी, ये भी मेमिलेरिया है, मेमिलेरिया की बहुत सारी स्पीशीज़ है मेरे पास। और जो हवर्थिया है उसकी लिमिफोलिया, और इसकी भी बर्ड्स आ रही हैं। हवर्थिया जो प्लांट्स होते हैं इनके हम बेबीज़ भी हमें मिल जाते हैं 1 ईयर में, और इनके हमें फ्लावरिंग भी देखने को मिलती है। जैसे बहुत सारे एलोज प्लांट्स होते हैं और उनकी हमें फ्लावरिंग भी देखने को मिलती है, तकरीबन हर साल ही इनकी फ्लावरिंग
होती है, एलोस की भी और हवर्थियास की भी। और ये तकरीबन स्प्रिंग के मंथ तक और मार्च अप्रैल तक ब्लूमिंग करते रहते हैं। बाज़ ये रेनी सीज़न में जुलाई अगस्त के मंथ में भी फ्लावरिंग बड्स इनकी आ रही होती हैं। बहुत सारे जो होते हैं अर्ली स्प्रिंग में कर लेते हैं और कुछ लेट स्प्रिंग में इनकी ब्लूमिंग होती है। और एक ये भी बेली है सेंसिवेरिया की वैरायटी। मेरे पास तकरीबन 4 वैरायटीज़ हैं इसमें। तो सेंसिवेरिया की बहुत सारी स्पीशीज़ हैं मेरे पास, स्नेक प्लांट्स की, अगावेस की। ये अगावेस क्विक सिल्वर है और इसके बहुत सारे माशाल्लाह बेबीज़ मैंने हार्वेस्ट किए हैं। और अगावे क्विक सिल्वर की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं अगावेस की, और इनमें ड्वार्फ भी होती हैं और जो होती हैं लॉन्ग भी, टॉल भी और बिग साइज़ में भी होते हैं। तो अगर हम इनको ज़मीन में लगाएंगे या किसी फेरी गार्डन में अरेंजमेंट के तौर पे लगाएंगे, थोड़ा सा ऊपर करके इनकी एक चोटी सी बनाकर, हिल बनाकर, पहाड़ी सी बनाकर, तो उनके ऊपर लगाते हैं ताकि जो एक्स्ट्रा वाटर होता है वो नीचे को ड्रेन हो जाता है, वरना छोटे पॉट्स में ये अच्छी तरह चलते रहते हैं। और ये ओपनटिया है, क्रिस्टाटा, और खूबसूरत ओपनटियाज और खूबसूरत प्लांट्स हवर्थिया, अक्यून, विक्टोरिया रेचनाए और कैक्टस और यूफोर्बिया फ्रूटिकोसा, जिसकी हमने जो है कुछ दिन पहले इसकी रिपोर्टिंग की थी। तो अभी ये इसकी जो सोइल है वेट नहीं हुई है बारिश से, क्योंकि ये थोड़ा सा शेड के नीचे, छत के नीचे है। तो अभी हमें इसको ज़रूरत भी नहीं है वॉटिंग करने की। तो बहुत सारे जो सक्रेंट्स होते हैं, प्लांट्स और हवर्थियास होते हैं, इनकी डिफरेंट रिक्वायरमेंट होती हैं। जो कैक्टस या यूफोर्बिया फैमिली से बिलोंग करते हैं, उनमें से कुछ जो होते हैं उनको अगर हम एक हफ्ते यानी कि 1 वीक और 2 वीक्स के बाद वॉटिंग करते हैं, तो बहुत सारे होते हैं जिनको हम 1 मंथ के बाद वॉटिंग करते हैं। तो ये हम ये नहीं कह सकते कि इस प्लांट को हम अगर 15 दिन के बाद वॉटिंग कर दें या इसको 1 हफ्ते के बाद वॉटिंग करते हैं। इसका हम पॉट के हिसाब से भी वॉटिंग करते हैं, लेस या ज़्यादा, और अगर पॉट का साइज़ बिग होता है फिर हम थोड़ी सी लेस वॉटिंग करते हैं। लेस वाटरिंग का मतलब ये नहीं है कि एक पॉट को हम आधा पानी दें, आधे पॉट को, और आधे को हम ड्राई ही रखें, बल्कि लेस वाटरिंग का मतलब ये होता है कि इनको अगर हमने एक मरतबा अच्छी तरह से भरकर वाटरिंग कर दी है, तो फिर उसको हम 1 मंथ और 2 मंथ के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं बिग पॉट को। अगर उसका साइज़ छोटा है तो उसको हम 2 वीक्स के बाद भी वाटरिंग कर सकते हैं। तो पॉट के साइज़ पे भी वाटरिंग होती है, और जो कोई प्लांट है ज़्यादा वाटरिंग वाला होता है उसको ज़्यादा मिल जाती है, और जो कम वाटरिंग वाले प्लांट्स होते हैं उनको कम मिल जाती है। बोगनविलिया का मौसम है, स्प्रिंग टाइम है, ये बहुत अच्छी तरह जो है अपनी ब्लूमिंग भी कर रही है, और भी दूसरे बहुत सारे प्लांट्स जो हैं ब्लूमिंग कर रहे हैं। तो इनमें बोगनविलिया की बहुत सारी आपके पास वैरायटीज़ हो सकती हैं। मेरे पास 4 वैरायटीज़ हैं इसकी, एक वेरिएशन में भी है, और ये पेंटास भी हैं, ब्लूमिंग कर रहे हैं। तमाम ही प्लांट्स जो हैं बारिश के पानी से धुल गए हैं, खूबसूरत हो गए हैं और निखर गए हैं और खूबसूरत हो गए हैं, और कुछ जो फ्लावर्स होते हैं काफ़ी दिनों तक आपके पास रहते हैं, और बारिश भी होती है तो बहुत अच्छे से रहते हैं। लेकिन रोज़ प्लांट्स के कुछ जो फ्लावर्स होते हैं वो पानी से गिर जाते हैं और बारिश के पानी से ड्रॉप हो जाते हैं, ख़राब भी हो जाते हैं। और बहुत सारे जो प्लांट्स होते हैं जो नाजुक से होते हैं, उनकी जो बारीक बारीक सी जो टहनियाँ होती हैं, ब्रांचेस, वो झुक जाती हैं, लेकिन वो थोड़ी देर के बाद नॉर्मल अपनी हालत में आ जाते हैं। और ख़ूबसूरत जो ब्लूमिंग हमें विंटर सीज़न में और स्प्रिंग सीज़न में देखने को मिलती है। और बहुत सारे प्लांट्स जो हमारे पास पेरेनियल होते हैं, जैसे ये जड़बड़ा डेज़ी और गड़बड़ डेज़ी है, इसकी भी अब ब्लूमिंग स्टार्ट हो चुकी है। तो इनको हम डिवाइड कर कर बहुत ज़्यादा कर सकते हैं, और मेरी कोशिश होगी कि मैं बहुत सारे प्लांट्स को आज की वीडियो में शामिल करूं, क्योंकि आप लोगों की रिक्वेस्ट पे, आप लोगों कि मेरे जो सिस्टर्स एंड ब्रदर्स हैं वो कहते हैं कि गार्डन टूर दूं, तो मेरी कोशिश होगी कि बहुत सारे प्लांट्स को मैं आज कवर करूं, लेकिन तमाम ही प्लांट्स को कवर करना बहुत मुश्किल है। तो ये जेरेनियम है, जेरेनियम के बहुत सारे जो सीड्स होते हैं ये ड्रॉप कर देते हैं हेयर एंड देयर के पॉट्स में भी और अपने पॉट्स में भी, और फिर हम हर साल ही जेरेनियम को अपने गार्डन में देखते हैं। और अगर एक प्लांट अपना लाइफ सर्कल पूरा करके ख़त्म हो जाता है, तो उसका नेक्स्ट जो बेबी होता है वो नेक्स्ट ईयर हमारे गार्डन में ब्लूमिंग कर रहा होता है।
खूबसूरत पेंसिस, खूबसूरत जो एनुअल प्लांट्स होते हैं, जो 1 साल के लिए होते हैं, और इनमें से कुछ बायनियल भी होते हैं, 2 साल के लिए होते हैं। उनका 2 साल में अपना लाइफ सर्कल पूरा हो जाता है और वो ख़त्म हो जाते हैं। और कुछ पेरिनियल्स होते हैं जो कि बहुत सारे सालों तक हमारे साथ देते हैं, लेकिन फिर भी बहुत सारे जो प्लांट्स होते हैं, अगर हमने उनको पॉट्स में लगाया हुआ होता है, तो वो फिर बहुत लॉन्ग अरसे के लिए हमारे पास नहीं रहते हैं। हमें अगर उनकी सही तरह से इनमें केयर ना करें, क्योंकि पॉट्स में ये ऐसे ही है जैसे हमने इनको किसी पिंजरे में, किसी केज में बंद करके रखा हुआ है। अगर इस केज में हम उनको तमाम ही सहूलियात मैसर नहीं करेंगे, तो फिर ये ख़राब भी हो जाते हैं, और इनके साथ में केयर भी करनी पड़ती है, इनकी रिपोर्टिंग भी करनी पड़ती है, और इनको एक पॉट से दूसरे पॉट में ट्रांसफ़र भी करना पड़ता है। अगर ये बहुत बिग हो जाते हैं, बहुत सारे प्लांट्स रूट बाउंड हो जाते हैं, उनकी रूट्स कट करके तो फिर न्यू उनको पोट्स भी देने पड़ते हैं। अगर हम ये 1 साल में या 2-3 साल में, कुछ पेरिनियल्स होते हैं, हम 2-3 साल में उनको उनकी रीपोर्टिंग कर देते हैं। अगर नहीं करते हैं तो वो फिर डाई हो जाएँगे, क्योंकि आगे उनको जगह नहीं मिल रही है उनकी जड़ों को फैलने के लिए, और अगर उनको जगह नहीं मिलेगी तो फिर वो बढ़ेंगे नहीं, और फिर उनको खुराक नहीं मिलेगी तो वो फिर डाई हो जाएँगे। तो इनकी बाज़ का जो पेरिनियल्स होते हैं, उनकी बहुत जड़ें लॉन्ग, बहुत अगर ज़मीन पे ग्राउंड में लगे लगे हुए होते हैं, तो वहाँ पे ये जो बहुत जड़ें बनाते हैं। लेकिन अगर पॉट में होंगे, फिर वहाँ से हम उनको निकाल कर छोटे पॉट से बिग पॉट में हम रख सकते हैं। बहुत सारे सक्यूलेंट्स प्लांट्स जो होते हैं, वो हमारे तमाम ही गार्डन में चल रहे होते हैं, और इनकी जो है ब्लूमिंग भी हो चुकी होती है सर्दियों के सीज़न में। तो जो इनके सीड्स बन चुके होते हैं, ब्राउन हो चुकी होती हैं ब्रांचेस, उनको आप कट कर दें, ताकि ये दोबारा से अपनी जो है जो अपनी ग्रोथ बढ़ाते रहें। कोई इनमें वीड्स वगैरह होती हैं, वो भी निकाल दें, और इनको निकाल कर तो फिर हम इनके सीड्स को किसी दूसरे पॉट में डाल देते हैं, ज़ाया नहीं करेंगे, क्योंकि फिर इनसे न्यू हमें प्लांट्स हासिल हो जाएंगे। और सीड से थोड़े लेट होते हैं, लेकिन वो मिल जाते हैं हमें प्लांट्स, जैसे कि ये वोकेंसी है, लिनोफिलम, तो ये बढ़ती रहेगी। ऐसे ये कैलेंडुला के प्लांट्स हैं, अब ब्लूमिंग पे आ रहे हैं, कुछ की बड्स बन रही हैं, कुछ की अभी नहीं बनी है, और ये फिर कुछ लेट हो जाते हैं, क्योंकि अगर विंटर में धूप नहीं आ रही होती तो फिर लेट ब्लूमिंग करते हैं। जब इनको धूप मिल जाए तो ये अपनी ब्लूमिंग करनी शुरू कर देते हैं। और बहुत सारे प्लांट्स होते हैं हमारे पास जिनकी जड़ें बहुत बिग हो चुकी होती हैं, वो थोड़ी सी धूप वाले एरिया में भी हम रख सकते हैं। जैसे ये सिंगोनियम पिंक है, और सर्दियों में इनकी जो पिंक कलर है वो थोड़ा सा ग्रीन हो जाता है, और गर्मियों में ये बहुत पिंक कलर के होते हैं। तो बहुत हार्श वेदर की धूप जो होती है वो इनको लाइक नहीं ये करते हैं, लेकिन जो धूप सर्दियों की होती है वो ये लाइक करते हैं। प्लांट्स तमाम ही जो कि बहुत ज़्यादा रोशनी को पसंद नहीं करते हैं, वो भी सर्दियों की धूप को लाइक करते हैं। और इनमें बहुत सारे प्लांट्स होते हैं, वो खुद अपनी सेल्फ प्रोपगेशन कर लेते हैं, अपने सीड्स गिराते हैं, और साथ में लगे हुए दूसरे पॉट्स में फेंकते हैं, तो वहाँ से हमें बेबी प्लांट्स हासिल होते हैं, जैसे सदाबहार के, और भी बहुत सारे प्लांट्स। तो उनको निकाल कर हम बिग पॉट भी दे सकते हैं। अगर आपके पास स्पेस नहीं है तो उनको आप ज़ाया भी कर सकते हैं, लेकिन ये बहुत खूबसूरत लगते हैं। अगर पेरिनियल्स नहीं होते सदाबहार के प्लांट, तो वो एनुअल के तौर पर हमारे गार्डन में रहते हैं। नेक्स्ट इनके बेबीज जो होते हैं वो फिर हमारे गार्डन में होते हैं। तो सदाबहार के बहुत सारे प्लांट्स होते हैं जो कि हम खो देते हैं जो रेनी सीज़न में, क्योंकि रेन वाटर इनको पसंद नहीं होता है इनके पत्तों पे पड़ना। तो उनको फिर हम रेनी सीज़न में रेन वाटर से बचाएंगे, और फिर हम उनकी केयर करते हैं, तो वो हमारे पास बायनियल तौर पर, यानी कि 2 ईयर्स भी रह लेते हैं। लेकिन बाद में जो इनके बेबीज प्लांट्स होते हैं वो नेक्स्ट अपना लाइफ सर्कल पूरा करते हैं। तो सदाबहार के प्लांट्स हों, कोई भी प्लांट्स हों, उन्हें एक दिन तो ख़त्म होना होता है, लेकिन वो अपने बहुत सारे बेबी प्लांट्स जो होते हैं वो छोड़ कर ही जाते हैं। इस तरह हमारा गार्डन हर वक्त भरा भरा सा रहता है। हम इनको कटिंग से भी लगा सकते हैं, और जो सीजनल प्लांट्स होते हैं जैसे कि कैलेंडुला और पैंसी और
फ्रेंच मैरीगोल्ड और मैरीगोल्ड और डॉग फ्लावर और भी बहुत सारे प्लांट्स होते हैं। तो इनके जब सीड्स पक जाते हैं, जो फ्लावर होते हैं स्पेंट हो जाते हैं, तो उनको कट कर देना चाहिए। अब ये जो मैरीगोल्ड के फ्लावर्स होते हैं, इनको हम जो है कलेक्ट कर लेंगे या किसी भी पॉट में रख देंगे, ताकि वहाँ से दोबारा इनके जो बेबी प्लांट्स आए और दोबारा से ब्लूमिंग स्टार्ट हो, क्योंकि ये सारा साल ही ब्लूमिंग करते रहते हैं। और बहुत सारे प्लांट्स के फ्लावर्स को हम वैसे ही कट कर देते हैं, कुछ के हम सीड्स बनने देते हैं। और अगर हम इनको अभी से सीड्स बनने देंगे, तो फिर हम बहुत सारे जो इनकी फ्लावरिंग है वो नहीं देख सकेंगे। स्प्रिंग सीज़न तक, मार्च अप्रैल तक इनके जो फ्लावर्स हैं वो ब्लूमिंग करते रहते हैं और गार्डन को खूबसूरत करते रहते हैं। बहुत सारे पेरिनियल्स प्लांट्स होते हैं जिनके कलर्स भी हमें विंटर सीजन में देखने को मिलते हैं, और ख़ास तौर पर बाहर के मौसम में। और जैसे ये पेंसिल कैक्टस है, और इसको फायर ऑन स्टिक्स प्लांट्स भी कहते हैं, कि एक स्टिक्स पर फायर आग लगी हुई हो। तो कैलेंडुई के जो फ्लावर्स हैं वो भी ब्लूमिंग कर रहे हैं। ये मदर ऑफ थाउजेंड या मदर ऑफ मिलियंस जिसको भी कहते हैं, और ये अब ब्लूमिंग पे आ रहे हैं। ये 2 साल में ब्लूमिंग पे आते हैं। वैसे तो ये हर जगह ही अपने जो बेबीज़ होते हैं उनको फेंकते रहते हैं, हर प्लांट में उनके बेबी प्लांट्स को हम निकाल निकाल कर फेंकते हैं, लेकिन बहुत सारे प्लांट्स को रहने देते हैं। वो 1 साल में थोड़ा मैच्योर होते हैं, लेकिन नेक्स्ट ईयर 1.5-2 साल में ये ब्लूमिंग पे आ जाते हैं। बहुत सारे प्लांट्स मदर प्लांट्स बनते हैं, और बहुत सारे प्लांट्स जो होते हैं वो बेबी प्लांट्स के तौर पर भी बहुत खूबसूरत लगते हैं। और ये जो प्लांट्स होते हैं ये हमारे गार्डन को खूबसूरत करते हैं। और बहुत सारे प्लांट्स हैं माशाल्लाह, उन सबको कवर करना, उन सब के बारे में बताना एक ही वीडियो में ये मुमकिन नहीं होता है। लेकिन मैं बहुत सारी वीडियोस में इनको दिखाती रहती हूँ, इनके बारे में बताती रहती हूँ, आपको गाइड करती रहती हूँ। सो आप गार्डन को एंजॉय करें। अल्लाह हाफिज़।